तो आज मेरी बुआ लंदन से आई थी, तो वो आते ही मुझे बोलने लगी कि क्या रे तो हमेशा वीडियो क्यों बनाती है यूट्यूब पे, फालतू काम करती रहती है। मैंने उनको बोला कि तेरे से क्या लेना देना है बहन की पकौड़ी। फिर मेरे वहाँ पे पापा आ जाते हैं, वो मुझे बोलने लगते हैं कि मेरी बहन से ऐसे मत बात करो। मैंने बोला कि उन्होंने पहले मुझे बोला। फिर मेरी लंदन से आई बुआ बोलने लगी कि मुझे भूख लगी, तो मेरे पापा ने बोला कि इसके लिए मैगी बना दो। मुझे बहुत गुस्सा था, मैंने मैगी बनाया लेकिन उसके अंदर चूहा मारने वाली जहर मिला दी। अब वो बुअली इसको खाएगी और बेहोश हो जाएगी। मैगी बनाते बनाते बारिश होने लगी। मेरी बुआ पता नहीं क्या ही सुखा रही थी। मैंने बोला छोड़ दो, ऐसे बारिश में भीगने दो। मैंने उसको नहीं हटाया। ये शायद उसकी जिंदगी की आखिरी मैगी हो। लंदन से इंडिया आने में तो उसको टिकट लगा होगा, लेकिन यहाँ से ऊपर जाने में उसको बिल्कुल टिकट नहीं लगेगा। मैगी बनाते बनाते मुझे लालच आ गया। मैंने सोचा चलो यार, ये तो चम्मच निपटा ही लेते। और मैंने खाया, ओ माय गॉड, इतना टेस्टी बनाती हूँ ना मैगी। अरे नहीं, मैंने तो इसमें चूहे मारने वाली जहर मिलाई थी। मेरी बोली पक्का कोई